पहुंच गए जी लोकेशन पे। तो ये मैं उससे कॉल करूँगा, बुलाऊँगा, ठीक है। तो फिर इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये हो गया जी सिस्टम ऑन। तो लोड हमने चला दिया है। तो अब ये वापड़ा भी से घर का लोड उठा रखा है क्योंकि रात हो गई है, बगैर बैटरी के चलाया है। अल्हम्दुलिल्लाह सारा लोड चला गया, ठीक है जी। तो एक हम जा रहे हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम-ओ-अलैकुम। मैं राजपूत पेंडू लोगों में आप सबका जी उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, तभी से ठीक होगी। जी सुबह का आज तकरीबन टाइम हो चुका है, टाइम 8:26 हो चुके हैं जी। तो ये भी सो का उठा, तो मैं एक फ्रेश होगा फिर इंशाल्लाह चलेंगे साइड पर। नहीं फ्रेश होते बाद तो मैं करूँगा नाश्ता करने के बाद फिर हम जाएंगे साइड पर 12 किलोवाट का किलोवाट का इन्वर्टर लगाना है, ठीक है जी। तो मैं नहा लूँ, फ्रेश होगा, फिर नाश्ता करना, फिर चलते हैं। ओके जी फ्रेश हो गया तारा भाई, करेगा तारा भाई नाश्ता। तो ये आ गए जी पराठे और ये आ गए चने। चलो जी नाश्ता करते हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ो, ठीक है जी। नाश्ता करके इंशाल्लाह फिर चाहते अगली डे अपडेट दो, ठीक है जी। नाश्ता करा
लोकेशन पे, तो ये मैं उससे कॉल करूँगा, बुलाऊँगा, ठीक है। तो फिर इंशाल्लाह अंदर जाकर काम स्टार्ट करते हैं। ये क्लाइंट के घर देख मारा यारा, उधर पके आगे बैठा हुआ ले रहा हुआ, इनका कुत्ता चेक करो जी। तो तारा भाई भी पहुंच गया, तो ये थोड़ी देर तक सिस्टम इंस्टॉल करना स्टार्ट करेंगे। तो इतना उधर पके ये वाले वहाँ, क्या बात मीलों के शौक चेक करो, ये तोते कुत्ते। हमारा इन्वर्टर आ गया जी। तो ये काम इंस्टॉल करने लग रहे। ठीक है।
वेलकम बैक। अल्हम्दुलिल्लाह जी सिस्टम हो गया ओके। रियो कर ऑन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह जी। लो जी सिस्टम हमने ऑन कर दिया। हमारा अभी लोड रहता है करना। अभी एक पीवी पे ऑन किया है। लो जी माशाल्लाह सिस्टम हो गया जी ऑन। गुड़वी का ये 12 किलोवाट कन्वर्टर है।
अब करते हैं जी बावड़ा ऑन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलो जी ये बावड़ा भी उठा ली इसमें। अल्हम्दुलिल्लाह ये हो गया जी सिस्टम ऑन। तो लोड हमने चला दिया है। तो अब ये वापड़ा भी से घर का लोड उठा रखा है क्योंकि रात हो गई है, बगैर बैटरी के चलाया है। अल्हम्दुलिल्लाह सारा लोड चल गया। ठीक है जी। तो एक हम जा रहे हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सिस्टम ऑन हो गया सारा अल्हम्दुलिल्लाह। तो कल अगर दोस्त हमारे ऑनलाइन कर दें। ठीक है ओके जी, इंशाल्लाह रूम पर जाकर मिलेंगे। ठीक है जी। रात सुबह ऐसे देख लो साढ़े सात टाइम तो रात टाइम क्यों है वैसे 9 बज चुके हैं जी। तो 9 बजे हमारी वापसी हो भाई साइड पर कर ले हूँ इतों है ना ओ चाचा। ठीक है जी इंशाल्लाह जाकर पकड़ रहा पकड़ जी। जनाब जी वेलकम बैक। तो हम आ गए अपने क्वार्टर में। ठीक है जी खुल जा भाई। अस्सलाम जी। हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त आए हैं तो हम उनसे टाइम स्पेंड करें। ठीक है जी। तो अगर जो आप लोगों को मेरा जी आज का ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अच्छा सा कमेंट करें और साथ साथ दोस्तों को शेयर करें। ओके जी इंशाल्लाह कल के ब्लॉग में मिलते हैं। ओके अल्लाह हाफ़िज़।